शीतल सिंह फ्रॉम न्यूज मोमेंट वेलकम यू टू न्यूज मोमेंट इंग्लिश। न्यूज नंबर वन, अ वुमेन डाइड अननेचुरली इन पांडेश्वर डीवीसी एरिया। ऑन मंडे द वुमेन्स फैमिली लॉग्ड अ रिटन कंप्लेंट विद द पुलिस। This part is sponsored by TVS PSG. Pandeswar, according to Ramanand Paswan, a woman died unnaturally in Pandeswar DVC area. On Monday, the woman's family lodged a written complaint with the police. The woman's family alleges that their daughter was being killed by hanging. The deceased woman has been named as Arzu Parveen, 20 years old. Arzu Parveen, a resident of Runai of Raniganj, was married to Hamid Khan alias Chand, a resident of DVC Pada, Pandeswar. On the 21st of the last month, a written complaint was lodged with the police on behalf of the family regarding the untimely death of the woman is less than a month of marriage. The police of Pandeswar police station has started investigation after receiving the complaint. Stay with us for more news after the break. Step in rainbow dresses for all types of kids wear. Bastin Bazar Mod, GT Road, Asansol. Rainbow Big Shop. All varieties of ladies wear, men's wear and suit pieces are also available. Bastin Bazar, GD Road, Asansol. Contact number 0341-222-1590. Rainbow Big Shop. News number 2. Asansol Lok Sabha by-election, Asansol by-poll on Friday. More than 8,000 polling personnel and more than 8,000 central security forces left for various 2,102 booths for the polling to be held on Tuesday, 12th April. This news is sponsored by Motion. Asansol Polytechnic College, Asansol Engineering College and Raniganj SKS Public School DCRC Center had a fair-like view since morning. Since morning, the polling personnel arrived to collect the polling materials and EVMs. After taking the material from the designated counter, after checking it, tagged with the police team and left for the booths. Asansol Polytechnic College left from DCRC Center for Jamuria and Barabani Assembly constituencies, Asansol Engineering College to Asansol North, Asansol South and Kulti, and from SKS Public School Raniganj to Pandeswar Assembly constituencies. Each booth will have a presiding officer, polling officer, first, second, third, either for fourth people. A total of more than 10,000 polling personnel are on the election duty. Reserve personnel has been kept in this. It may be mentioned that a total of 2,102 booths, including 1,878 polling main booths and 224 auxiliary booths, have been set up in 1,027 polling station premises. Stay with us for more news after the break. बोल रही हूँ, मेरा नाम इशिता भट्टाचार्य है। ये शाइन एकेडमी हम लोगों ने 2017 में स्टार्ट किया है। ये एकेडमी है स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज के लिए, जो स्किल डेवलपमेंट कोर्सेज करने के बाद बच्चे लोग अपने पैर पे खड़ा हो सकते हैं, क्योंकि ये सारे कोर्सेज जो हम लोग करवाते हैं वो सारे जॉब ओरिएंटेड कोर्सेज हैं। यहाँ पर हम लोग टैली, GST, डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम, एडवांस एक्सेल, हार्डवेयर नेटवर्किंग, मोबाइल रिपेयरिंग, ब्यूटिशियन, बेकिंग का कोर्सेज, पाइथन, C++, जावा, पर्सनालिटी मैनेजमेंट एंड स्पोकन इंग्लिश, ये सारे कोर्सेज हम लोग अभी यहाँ पे रन करवा रहे हैं।
अगर कोई ये कोर्सेज सीखना चाहते हैं तो नीचे आप लोगों के साथ नंबर 4 है, आप लोग इसको कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। ये सेंटर हम लोग का SB गवाई रोड में। न्यूज नंबर 3। टुमारो इज द इलेक्शन ऑफ आसनसोल पार्लियामेंट्री कंस्टिट्यूएंसी, बट स्टॉप, थिंक एंड देन मस्ट वोट। दिस न्यूज इज स्पॉन्सर्ड बाय इंडिया इंटरनेशनल स्कूल। आवर रिपोर्टर ट्विंकल बर्नवाल हैज इंटरव्यूड अ पर्सन विश्वनाथ यादव ऑफ जमुरिया ऑन द सब्जेक्ट ऑफ वोटिंग। हियर इट इज। कांग्रेस की अभी कैसी स्थिति है और इसका क्या पोजीशन है इलेक्शन के बाद? आसनसोल, आसनसोल चुनाव के संदर्भ में अगर कहा जाए तो हम ये कह सकते हैं कि एक तरफ अजय है, दूसरी तरफ दामोदर नदी है। ये अजय और दामोदर के बीच का जो भूखंड है, इसी को आसनसोल लोकसभा क्षेत्र कहा जाता है, जहाँ कोयला की खदानें हैं, डिस्को हैं, CLW है। इसे शिल्पांचल क्षेत्र कहा जाता है और इस शिल्पांचल में ये एक ऐसी संस्थाएं हैं जो राष्ट्र की धरोहर थी। उन संस्थाओं को एक एक करके BJP गवर्नमेंट ने बंद कर दिया। जैसे हिंदुस्तान केबल कारखाना का UPA के ज़माने में एक सर्वे होकर के उसे आयुध कारखाना में परिवर्तित करने का निर्णय हो चुका था, लेकिन मौजूदा सरकार जो केंद्र में अभी फंक्शन कर रही है BJP, उन्होंने इस पर कोई कार्रवाई नहीं की। एक शहर पूरा पूरी तबाह हो गया BJP के निर्णय के कारण। बर्न स्टैंडर्ड कारखाना BIFR में जबरदस्ती ढकेला गया, वहाँ वागन बनता था रेल का, उसे भी बंद कर दिया गया। इस तरह 22 कोलेरियों के ऊपर नोटिस जारी कर दिया गया, जबकि कोयला का भंडार मौजूद है। कोयला का भंडार मौजूद रहने के बावजूद भी कोलेरियों को बंद किया जा रहा है और उसे फिर वही प्राइवेट के हाथ में दे दिया जा रहा है। यह पूरा देश को एक निजी और ठेका के माध्यम से चलाने का सुनियोजित षड्यंत्र है जो भारत माता के आंचल को छेद रहा है। जो लोग भारत माता की जय बोलते हैं, मेरा उनसे सीधा सवाल यह है कि आप भारत माता की एक एक अलंकार को आप नोच करके प्राइवेट कंपनियों के हाथों में, पूंजीपतियों के हाथों में दे रहे हैं, जिससे श्रमिकों का नुकसान हो रहा है, देश का नुकसान हो रहा है, देश की अर्थव्यवस्था में उसका घाटा हो रहा है। तो ऐसे समय में ये चुनाव हो रहा है, हमारा उम्मीदवार प्रसन्नजीत पैतुंडे भी खड़ा है। हम न्यूज़ नंबर के माध्यम से ये अपील करना चाहते हैं कि 3 नंबर में बटन दबाकर प्रसन्नजीत पैतुंडे को ज़्यादा से ज़्यादा मतों से विजयी दिलाएं, और साथ ही ये अपील करेंगे कि बहुत गर्मी पड़ रही है, बच्चों को बिल्कुल लेकर के ना जाएं बूथ पर। बूथ पे जो भी जाएं वो कम से कम सर पे कपड़ा या छाता लेकर के जाएं और पानी पिए। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं विश्वनाथ यादव, सदस्य पश्चिम बंगाल प्रदेश कांग्रेस, आज अपनी बात को समाप्त करता हूँ। जय हिंद, वंदे मातरम, नमस्कार। Stay with us for more news after the break. अब आसनसोल में आ गया है अनंता रेसिडेंसी with various facilities. अनंता रेसिडेंसी, नेम यू कैन ट्रस्ट, क्योंकि यह है आसनसोल का एकमात्र इको फ्रेंडली एंड टेक्नो फ्रेंडली रेसिडेंशियल प्रोजेक्ट। बूम बैरियर, ड्रेनेज, इलेक्ट्रिसिटी कनेक्शन, वाटर कनेक्शन, CCTV कैमरा, हरिहर बाबा मंदिर, 25 गार्डन्स, स्वयं हेल्थ मॉनिटरिंग मशीन विद एक्सपर्ट डॉक्टर कंसल्टेंट एंड मेडिटेशन सेंटर के अलावा अन्य विशेषताओं के साथ माई गेट सिक्योरिटी सर्विस ऐप की सुविधा यहां उपलब्ध है। मात्र 19 लाख रुपए में मिलेंगे 2 BHK विथ प्लॉट और 25 लाख रुपए में मिलेंगे 3 BHK विथ प्लॉट ओनरशिप के साथ। नई शुरुआत, नई उमंग, अनंता रेसिडेंसी के संग। बाईपास, घागरबुड़ी मंदिर, इंस्टीट्यूट ऑफ इंजीनियरिंग एंड मैनेजमेंट कॉलेज, आसनसोल न्यू बस स्टैंड और तैयार हो रहे होलसेल मार्केट के करीब मौजूद है अनंता रेसिडेंसी। तो देर न करें, आज ही बुकिंग करें। हमारा पता है नियर माँ घागरबुड़ी मंदिर, बागबंदी रोड, बाईपास, आसनसोल। कॉन्टेक्ट नंबर। न्यूज नंबर 4। सीनियर रिपोर्टर मिस्टर अब्दुल मनाफ इलियासी अलॉन्ग विद ट्विंकल बर्नवाल हैज इंटरव्यूड सम इनहैबिटेंट्स ऑफ MB लैंड आसनसोल अबाउट राइजिंग प्राइसेस ऑफ एसेंशियल कमोडिटीज। लिसन व्हाट दे से। आसमान छूती महंगाई, कमर तोड़ महंगाई, पेट्रोल डीजल गैस जो आज दिन पे दिन इजाफा हो जा रहा है, इसके बारे में क्या कहते हैं? इसके
कि मैडम यही कहना है कि मिनिस्टर लोग को चाहिए जीते जीतता है और जीतने से पहले तो बहुत कुछ बोलता है, बहुत कुछ ही करता है, मगर उसके बाद तो कहने में इतना महंगाई बढ़ जाती है। अभी पेट्रोल गैस वगैरह वगैरह बहुत सा चीज़ें हैं जो इतना बढ़ चुकी है ना कि अब आदमी को नॉर्मल आदमी गरीब आदमी कैसे जिएगा, कैसे रहेगा, किस तरीक़ा से। जीतने से पहले तो बहुत बहुत कुछ बोलते हैं, बहुत कुछ बोलते हैं, हमारे माँ बाप बन जाते हैं, मगर उसके बाद तो बाप रे बाप ऐसा होता है कि फिर अभी टाइम नहीं है, अभी टाइम नहीं है, ये सब चीज़ चलती है ना। जितने से भाई आप लोग अच्छा एक हो क्या नाम है, हर आदमी के लिए सहायता बनिए, हेल्पफुल बनिए, आपको सेंटर में लाया गया महंगाई पे कंट्रोल करने के लिए, आप लोग को हेल्प, आप लोग का मर्जी, आप लोग का काम का है यही हेल्प करना और क्या। किसी मजदूर को पैसे लाकर ही खाएगी, हां मत रोक रखे, हां सही बात है। जी आप का मेरा नाम एहसान है, मैं मोहम्मद मिलन के रहने वाले हैं, असल भाई लाल क्या बनाया 400 रुपये में गैस ले दिया था, दिन पे दिन जो बढ़ाए महंगाई जो बढ़ रही है, आसमान की महंगाई, टमाटर महंगाई, पेट्रोल डीजल गैस के जो दिन पे दिन इजाफा होता जा रहा है, इसके बारे में क्या कहें। आम आदमी को तो बहुत ही दुखदायी वाली बात है, हर आदमी 1000 रुपये दे के सिलेंडर नहीं ले सकता। आज हम लोग फिर पिछड़ा पीछे 10 साल पीछे जैसे चूल्हा जलाते रहे ना कोयला लेके, वो स्थिति आ गई कि हम लोग को कोयला लेके चूल्हा जलाना हो, सिलेंडर बोल लीजिए आज तेल पार कर दिया है, कहाँ 30-40 रुपया 50 रुपया में पेट्रोल डीजल मिल जाता है, आज 100 रुपये ऊपर चल गया। तो हम जैसे गरीब आदमी लोग का तो मरण होता है, आम आदमी का तो इसमें गुजारा भी नहीं, या जो हाल हम लोग का चल रहा है, सब्जी भाजी हैन तैन सब चीज़, इसमें आदमी कुछ अब कोई आवाज़ उठाने वाला नहीं। और इसी आवाज़ को नहीं उठाने के लिए हम लोग आए हैं, आपकी आवाज़ सरकार तक जाए, आम जनता तक जाए, और तो होना चाहिए। हम लोग आज वोट क्यों दे रहे हैं, वोट देते हैं कि हम लोग के लिए कुछ सुविधा पैदा, लेकिन यहाँ सुविधा की जगह और असुविधा चल रहा है। ठीक, बाकी अभी ये सब देख ही रहा है। बिल्कुल सही, जो सही बात है वो सही है, जो गलत है वो। आपका नाम? नाम है दलमेश सिंह। Stay with us for more news after the break. Rekha Matching. Please step in for all kinds of colorful matching poplin rubia, fancy dupattas, other fancy dress materials. TP Market, Asansol. For more information, please contact 9635640000. A tutu driver has also understood the meaning of Rajniti. Will our leaders change their way? Here is the interview. हम ज़्यादा गाड़ी चलाते हैं, वही टोटो चलाते हैं। हाँ, तो ये आपको तो पता ही होगा कि पेट्रोल डीजल गैस का जो कीमत दिन प्रति दिन होते जा रहा है, इसके बारे में क्या कहेंगे। हाँ, हम लोग तो जो नेता को चुन के भेजते हैं, राम समझ के भेजते हैं, मगर लंका जाके रावण बन जाता है, तो इसमें हम लोग का जो क्या, हर आदमी चाहता है कि मेरा नेता अच्छा हो, गरीबों का दुख दर्द को बांटे, मगर ये नहीं पता चलता है कि जीतने के बाद यही गरीब को जो ख़त्म करने का प्लान करेगा। अभी तो आदमी जो ना इंसान जो ना गोली या लाठी से जो नहीं मार रहे, अभी तो भूख से जो ना ऐसा ही मार देगा कि जिससे जो ना खुद भी बच जा रहा और देश को भी उलटते चला जा रहा। आज जो ना देश का जो हालत है, इस किस्म का हालत है कि महंगाई दिन पर दिन बढ़ता चला जा रहा है, बड़ा आदमी जो गरीब हो रहा है, गरीब आदमी भिखारी हो रहा, भिखारी रोड पर चला आ रहा। आज जो गरीबों का संख्या जो बढ़ता चला जा रहा है, और इसके ऊपर ना प्रशासन का ही है ना ही नेता का ही है, सबसे बड़ा बात तो ये है। यही बहुत अफसोस की बात है, हमारा देश जिस संविधान के लिए हम लोग अच्छा से अच्छा जो नेता जो चाहते हैं कि खोद के जो ना उसको बैठाएं, वोट दिए, आज जो ना उसी के जरिए आज हम लोग ठुकर खा रहे हैं। तो
कम से कम हमारा देश का जो ना इंसान को चाहिए कि हमारा जो देश के लिए कुछ काम करे हैं, कुछ अच्छा करे, ताकि गरीबों के लिए कोई ऐसा काम करे कि ताकि उन लोगों का भी जो ना एक तो जिंदगी, अरे नहीं तो कम से कम आराम से कर सके हैं। दाल रोटी के लिए ये नहीं हो सके। आज जो ना आज बाजार का जो हालत है, एक मामूली आदमी है दाल भात चावल खाने के लिए जो ना उसको जो बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है, बहुत संघर्ष करना पड़ रहा है। इतना ही संघर्ष करना पड़ रहा है कि जिसका कोई जो ना इंतहा नहीं है। और हम लोग तो हम लोग तो जो राजनीति को जो सुन के जो भेजे थे, वही राजनीति आज हम लोग को आजमाया जा रहा है। राह का मतलब रक्षक, जा का मतलब जनता का नीत होगा नियंत्रण, नी का मतलब तृणमवादी। ये जनता का साथ किया जा रहा है, ये जनता का साथ किया जा रहा है। तो तृणमवादी आप एक बार कीजिएगा, मगर जनता जो है ना जो आपको चुन के जो भेजा है, अगर वो तृणमवादी करना स्टार्ट कर दे तो फिर जो है ना आप जो राइटेज बिल्डिंग और नोबोनो और पार्लियामेंट तो का आप कारपोरेशन का भी लैक नहीं रहिएगा, आप कारपोरेशन का भी लैक नहीं रहिएगा। इसलिए कि जनता के बारे में हमेशा सोचिए और जनता के भलाई के बारे में सोचिए। जनता खुशहाल रहेगा, पैसा से ज़्यादा नौकरी तो जनता खुशहाल रहेगा तो आप भी खुशहाल रहिएगा, देश भी खुशहाल रहेगा और आने वाला कल भी जो ना हम लोगों के लिए खुशहाली भी। आपकी तारीफ। हमारा नाम है मोहम्मद शफी। Stay with us for more news after the break. Angel Vidya Mandir, a sure road to success. We provide classes from 8 to 10, 11 to 12, graduation. We also provide all types of competitive class like SSC, RAIL, WBCS and state level exams. For more information, contact 9932-864067 or 8116183079. Really? Poor people are unable to afford the cooking gas or other essential commodities of daily life. But they are unable to understand what to do. इतना गैस बढ़ गया है कि हम लोग गरीब आदमी एकदम 940 रहा, फिर उसके बाद 1000 रुपया हो गया तो कहाँ से दे सकेंगे। गरीब आदमी है, 5 गो 6 गो बेटी है, पढ़ाना लिखाना है, मर्दाना टोटो चलाता है, तो इतना सरकार महंगी करेगा तो हम लोग कहाँ जाएंगे, किस तरह से जाएंगे। ना खाने का कमाने का जरिया निकल रहा, ना महंगाई का, इस तरह से तो गैस चूल्हा कोयला लकड़ी सब चीज़ के लिए हड़ताल है। तो सरकार आखिर क्या चाहना चाह रहा है, क्या चाहना जा रहा है, ये हम लोग को समझ में ही नहीं आ रहा है। क्या करना चाहे और हम लोग को कहाँ जाना है, किससे लेना है। अरे सरकार 500 रुपया 200 रुपया अगर दे के क्या करेगा। अरे कम से कम आदमी को जॉब तो दे दे। जो आदमी भाड़ा मारा जा रहा, चोरी कर रहा, चमारी कर रहा, बच्चा लेके भीख मांग रहा, तो कम से कम उसका आदमी को नौकरी दे दे कुछ ऐसा कि ताकि अपना दाल रोटी चले और संसार को जुटा के रखे। गरीबी किसको बोला जाता है, बोले गरीबी दूर करो दूर करो, कैसे दूर होगा, कैसे, कौन उपाय है दूर करने का, यही उपाय है महंगाई बढ़ाते जाओ, यही उपाय है। और इसका सेवा तो बोलने का सरकार से कोई उपाय ही नहीं है, इसलिए कि वो तो बैठ के खा रहा पी रहा, आराम से हर जगह से पैसा आ रहा है, अपना नोट लेके आराम कर रहा। गरीब आदमी तो हर तरफ से मरंदा सा है, कहीं से जो गुजारा नहीं हो रहा, जिससे जा रहा बोलने के लिए तो बहुत होगा तो 10 रुपया 20 रुपया दे दे रहा। आप जिंदगी भर देते रहोगे, जिंदगी भर तो नहीं देते रहोगे। अरे खटेगा खागा तो जिंदगी भर खा लेगा, मगर तुम्हारे चौखट पर बार बार भीख मांगने कैसे जाएगा, कैसे माए उम्मीद से जाएगा। क्या आप हर वैसा हमको देते रहिएगा, ऐसा जरिया बना दीजिए कि ताकि हमारा औलाद भी कमाए, हमारा शौहर भी कमाए और भीख मांगने का नौबत भी ना हो, संसार भी अपना चले। इतना दिन से इतना महंगी नहीं हुआ था, कोई आदमी बेबिया नहीं होता रहा। अभी तो हर चीज के लिए ना औरत का कमाई हो रहा, ना मर्द का कमाई हो रहा, ना औरत संसार चला सक रही, ना बच्चा पोस सक रही है। मतलब खाने खाने बिना ऐसा जगह है कि जो मर जरा लिखा पढ़ी सिलाई पत्तर लड़की लोग का कहीं भी ऐसा जगह है कि जो लिखा पढ़ी करके जी सके या सिलाई सीख सके। लड़की लोग का कंप्यूटर हो कहीं पर, सरकार ऐसा जगह बना दे कंप्यूटर में कि हाँ लड़का लोग बच्चे लोग जाके सिलाई उलाई कर सके, कंप्यूटर सीख सके, पढ़ लिख के लड़की लोग घर में बैठ के घास नोच रही है।
तो लड़की लोग के लिए कोई उम्मीद बनावे दो, वोट तो वोट में देते रहेगा, सरकार जीतते रहेगा, सब अपना अपना पेट पोसते रह रहा, और गरीब आदमी मरते जा रहा। और कहीं पर ऐसा कोई ऐसा बात का हंगामा हो रहा तो कर ले दे हर बात का हिंदू मुस्लिम लेके उसको जुटा दे रहा है कि हिंदू मुस्लिम का लड़ाई। अरे हिंदू मुस्लिम सभी तो मर रहा है, उसमें एक आदमी थोड़ी मर रहा है। मरने का तो एक जरिया होना चाहिए कि चल खाली मुसलमान ही मर रहा, चल खाली हिंदुए मर रहा, यहाँ तो जो जो काम हो रहा सबके लिए हो रहा है, हर भारत का हर आदमी के लिए हो रहा है, एक आदमी के लिए नहीं हो रहा। ये मत समझो कि गरीब आदमी सिर्फ मुसलमान मरे मरेगा, अरे मुसलमान मरेगा तो हिंदू भी मरेगा, पंजाबी सिख ईसाई सब मर रहा। और बड़ा आदमी कौन हो रहा, नेता लोग हो रहा, नेता लोग खाली वोट ले लेगा, हाथ जोड़ जोड़ के वोट ले ले रहा, अब बाकी जो है अपने घर में एसी में बैठ के आराम कर रहा। अब जाओ भीड़ में ढूको, कोरोना में मरो या भीड़ में मरो या चपा के मरो या एक्सीडेंट होके मरो, कोई बात नहीं है, आराम करने के लिए जगह है सब। Stay with us for more news after the break. Want to be a doctor? Hold the hands of an expert by D.K. Lal Sir. Address Rishi Arbind Nagar, Billa Road, Kulti, Paschim Bardhaman. For more information, contact 98328-24975. In coming days, people will die of hunger as hike in prices has reached to unlimited point. Hear what the general people comment. पेट्रोल डीजल गैस पे जो इजाफा होता जा रहा है, इसके बारे में आपका क्या कहना है? आने वाला आगे साल दो साल के बाद में फिर इलेक्शन है 24 में, महंगाई कदम ढूंढ लेगा और आवाम पब्लिक एक तो गर्म ऐसे ही है, धूप में तड़प के मर जाएगा, माने महंगाई से प्लस आज जिस हिसाब से महंगाई कदम चूम रहा है इसका नीचे होने का कोई नाम नहीं होगा। इतना महंगाई बढ़ गया है कि आज का पीरियड में 10 साल के अंदर में महंगाई ने 8 साल 10 साल मतलब 7 से 8 साल के अंदर में महंगाई कदम छू, और किसी भी चीज़ का दाम बढ़ जाने के बाद में कम नहीं होगा। आदमी इतना माने बेबस हो गया है, और जो भी पब्लिक हो आवाम हो आवाज़ उठाने के बाद में भी कुछ सुनवाई नहीं हो रहा, माने कान बंद और आँख अंधा करके आदमी जितना भी है वो काम अपना किया जा रहा है, और इसमें पब्लिक माने इस हिसाब से बेमौत मर रहा है कि आज का पीरियड में जो माने मिडिल क्लास और लोअर क्लास का आदमी कमाने वाला था उसके माथे में कर्ज नहीं था, आज का पीरियड में ये कर्ज हो गया है पेट पोसने खातिर कि वो अपने आप से अपना इज्जत बचा नहीं सक रहा, और इज्जत नहीं बचाने का कारण है कि आज की पीरियड में इतना खुदकुशी हो रहा है, पैसा किसी से ले रहा तो नहीं दे सक रहा तो वो मार दे रहा उसको, माने घर का आदमी छोटा छोटा बच्चा भी जलील हो जा रहा अपने बाप का, अगर आज किसी के बाप माँ को कोई मार दे रहा किसी से पैसा ले लिया है, उसके घर में चार परिवार है, एक वाइफ है, एक माँ है, दो छोटा बच्चा है, पढ़ना लिखना खिलाना, अब उसको मार दिया तो वो कैसे चलेगा? ये सरकार कभी सोची है? और ये पूरे इंडिया के अंदर में हो रहा है, कहीं एक जगह नहीं हो रहा, और इससे पब्लिक माने इतना परेशान हो गया है कि पब्लिक आवाज़ नहीं उठा रहा डर से, और कोई बात नहीं है डर से, मगर पब्लिक को ये मालूम नहीं है कि हमको कल भी मरना, आज भी मरना और अभी भी मरना, और अगर पब्लिक सही से आवाज़ नहीं उठाया तो ये नुकसान पब्लिक का है। ये किसी भी माँ हो, बहन हो, बेटी हो, भाई हो, बाप हो, चचा हो, भतीजा, माने किसी का भी नुकसान, और एक परिवार के अंदर में अगर एक नुकसान होता है तो उस परिवार के पीछे में मिनिमम कम से कम 5 परिवार है, तो 5 परिवार का लाइफ डैमेज हो जा रहा है। हाँ, ये सारी बातें हैं। हाँ, और इससे ज़्यादा तो हमसे ज़्यादा समझदार सरकार लोग है, मगर सरकार लोग अपना मगर हर चीज़ गर्म कर ले रहा और आवाम को पीछे छोड़ दे रहा। आपकी तारीफ? हमारी तारीफ मोहम्मद मानो कुरैशी, आसनसोल, बोतल मस्जिद के पास रहते हैं। Stay with us for more news after the break.
बायोफिना, ड्रिंक हेल्दी स्टे हेल्दी, लीची फ्लेवर। फॉर ट्रेड इंक्वायरी मेल care@rkmgroup.in। कॉन्टैक्ट टोल फ्री नंबर 1-800-258-7060। There is a cylinder of cooking gas, but we have no money to buy. Here is the saying of a person. पेट्रोल, डीजल, गैस, रसोई गैस की कीमत पे जो इजाफा होता जा रहा है, आसमान छूती महंगाई है, कमर तोड़ महंगाई है, गरीबों की कमर तोड़ महंगाई ज़्यादा खासकर हो रही है, इसके बारे में आपके सरकार से क्या राय है और क्या कहना चाहते हैं और आप इसका सामना कितना कर रहे हैं? हमारा राय ये है कि गैस खरीदने का पैसा ही नहीं है हमारे पास। सिलेंडर है 350 रुपये में लेते थे, अभी मैंने 1000 रुपये हो गया, तो कहाँ से आएगा? महंगाई दिन पर बढ़ते जा रहा है, पेट्रोल डीजल गैस, ये तो सब गरीबी हटाओ, माने गरीबी लोग को मार दो, जान मार दो, सब जिसके पास पैसा वही कमा। वैकेंसी कोई है ही नहीं है, पाँच साल से जब से ये सरकार है एक भी वैकेंसी नहीं छोड़ा, सबका उम्र पास हो गया, पास होने के बाद में फिर तो वैकेंसी निकलेगा भी, वो लड़का लोग कहाँ जाएगा, इसका उम्र चला गया। बताइए आप, ऐसे करने से महंगाई बढ़ने से ऐसे चलेगा? ये सरकार तो मैंने जिस तरीके से हैंडलिंग कर रहा है, मैंने दैट इज रॉन्ग। इसलिए हम आप लोगों को बोलना चाहते हैं, जितना जो महंगाई बढ़ रहा तो कम करने का कोशिश कीजिए, समझे? जितना हम लोग आम पब्लिक है, हम लोग जितना है, वी आर ऑल पब्लिक, आई एम टेलिंग टू यू, वाई डिड यू मैंने एक्सेस मैंने कहा बोले उसको एक्सेस से मार्जिन, उस मार्जिन से कि कैसे चलेगा बताइए आप? ऐसा करने से होगा? नहीं होगा। हम तो अभी देखिए गैस का कोयला खरीदने का पैसा नहीं है, हम बेकार हैं। बोलिए, हम बेकार हैं। मेरा अभी 65 से 66 रनिंग हो रहा है, उसमें मेरा वृद्धा पेंशन भी नहीं हुआ अभी तक पेंशन, बताइए तो सब कुछ रुका हुआ। इससे पहले आपने क्या वृद्धा पेंशन का फॉर्म फिलअप किए थे? 3-4 बार किया। क्या हुआ? नहीं हुआ। इसे क्या समझ में आता आपको? इसमें समझ में आता कि सरकार पैसा देगा नहीं हम लोग को, गरीबी हटाओ, मैंने हम लोग मर जाएंगे, आदमी जिंदा रहेगा। ऐसे तो बहुत सारे लोगों को मिला है, बहुत से लोगों को मिला, लेकिन हमें कहाँ मिला? रनिंग 66 मैंने हमारा उम्र हो रहा अभी 65। कितने बार आपने फॉर्म फिलअप किए? हमने किए 3-4 बार। एक बार भी कोई नहीं? आप किसी लेटर पास गए पूछने के लिए कोई खबर नहीं पूछते गए? CPM का हम लोग का एक्सीडेंट करा ना, BJP का आशा शर्मा थी उसका पास में गए, वो तो दौड़ते दौड़ते माथा खराब कर दिया, लास्ट में घो हो गया, समझे? वो तो आरो काम नहीं किए। मेरा वृद्धा पेंशन के लिए बहुत बोले, डायरेक्ट जाके नहीं हुआ अभी, और देखिए क्या होता है। फिर हम इसमें भी भरे थे द्वार सरकार में, उसमें भी हमारा नहीं हुआ। अच्छा। कोशिश किए जा रहे हैं, अब देखा जाए कहाँ मिल जाए। आपका नाम? हमारा नाम कृष्णा ठाकुर, MB लाइन आसनसोल। Stay with us for more news after the break. Like, share and subscribe and forward YouTube channel News Moment. For more details and for advertisement, contact editor 9563-830. Question number 9. According to Sanjay Das, from Raniganj, a decorated procession was taken out today at 9 a.m. from Girija Park, Kathgada. Despite scorching heat of the sun, the excitement of women and girls were appreciable. The local councillor, Mr. Raju Singh, also accompanied them. It reached Ditala Mata Mandir and Kalas was installed. Oh,
भी लाग से SMS of the moment. The only people who deserve to be in your life are the ones who treat you with love, kindness and respect. Thank you for watching our video. If you liked it, then please share, subscribe the video. Don't forget to push the bell icon for further notification.